हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू प्रियंका's किचन। आज हम बनाएंगे माइक्रोवेव में सिंपल चावल। माइक्रोवेव में चावल बनाने के लिए मैंने बासमती चावल लिया है 1 कप। इसको पहले से ही साफ करके पानी से अच्छा धो के उसको 15 मिनट पानी में भिगोया है। सबसे पहले माइक्रोवेव में चावल बनाने के लिए मैंने माइक्रोवेव से बाउल लिया है। देखो ये 1 कप मैंने चावल लिया है। इसके लिए मैं 1.5 कप पानी डालने वाली हूँ। सबसे पहले मैंने इसमें 1 कप पानी डाला है और चावल पकाते समय इसमें मैं टेस्ट के लिए नमक ऐड कर रही हूँ। नमक डालने के बाद ये नमक इसमें अच्छा से मिक्स होना चाहिए। अभी इसको 1 मिनट माइक्रोवेव में रखना है क्योंकि पानी हल्का सा गर्म हो जाएगा। पानी गर्म होने के बाद इसमें मैं 1 टेबलस्पून घी ऐड करने वाली हूँ। जब पानी अच्छा से गर्म होता है उस टाइम आप उसमें घी ऐड करते हो तो चावल को अच्छा से वो घी चावल में अच्छा से घी मिक्स होता है क्योंकि वो बहुत अच्छा मेल्ट होता है। अभी मैं माइक्रोवेव में 1 मिनट के लिए रखूँगी। देखो 1 मिनट हुआ है। अभी इसको माइक्रोवेव से निकालते हैं। देखो पानी गर्म हुआ है। इसमें मैं ऐड करूँगी 1 चम्मच घी। देखो बहुत अच्छा घी इसमें मेल्ट अभी हुआ है। अभी मैं इसमें ऐड करूँगी ये चावल। सारी चीज़ों को मिक्स करूँगी। ये मिक्स होने के बाद पहले मैंने 1 कप इसमें पानी डाला है। अभी फिर से मैं आधा कप इसमें पानी और डालती हूँ। मैं अभी इसको माइक्रोवेव में रखती हूँ। ट्वेंटी मिनट के लिए सेट किया है क्योंकि हर माइक्रोवेव का पावर डिफरेंट होता है। देखो 20 मिनट हुआ है। देखते हैं चावल बन गया। वाह, बहुत अच्छा चावल बन गया है। मैं अभी इसको निकालती हूँ। देखो इस तरह से बहुत ही अच्छा चावल पक गया है माइक्रोवेव में। अभी इसको ढक के 2-3 मिनट के लिए रख देते हैं। वाह, देखो माइक्रोवेव में बहुत अच्छा ये चावल बन गया है। अभी इसमें थोड़ा हरा धनिया ऐड करते हैं। देखो बहुत अच्छा लंबा बासमती सिंपल बासमती चावल बनके तैयार है। माइक्रोवेव में ही जल्दी से चावल बन जाता है और अच्छा से पक भी जाता है। आप भी इस तरह से सिंपल चावल ज़रूर माइक्रोवेव में बनाइए और खाइए। आपके अनुभव शेयर कीजिए। मेरे चैनल के लिए ज़रूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर हम मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, हैव अ नाइस डे।